That across now to Kolkata. Home Minister Amit Shah releasing BJP's manifesto in West Bengal. Let's listen in. Okay, BJP's manifesto release happening at the moment in Kolkata. You can see Amit Shah on stage, flanked by State BJP Chief Dilip Ghosh and other leaders of the party. You can also see Dinesh Trivedi, who's recently moved to the BJP. Let's listen into the election manifesto release program. সেই সংকল্পপত্র আর কিছুক্ষণের মধ্যে উন্মোচিত হতে যাচ্ছে। সর্বপ্রথমে আমি আমাদের ভারত সরকারের স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী যশস্বী স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী শ্রী অমিত শাহজি এবং আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির প্রদেশ সভাপতি সহ সমস্ত নেতৃত্বকে অনুরোধ করছি প্রদীপ প্রজ্বলনের মাধ্যমে অনুষ্ঠানের সূচনা করবার জন্য আমি ভারত সরকারের স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী শ্রী অমিত শাহজি এবং দিলীপ দা কৈলাসজি সহ সমস্ত নেতৃত্বকে অনুরোধ করছি প্রদীপ প্রজ্বলনের মাধ্যমে অনুষ্ঠানের সূচনা করবার জন্য ভারত মাতা কি ভারত মাতা কি বন্দে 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 শ্যামাপ্রসাদ মুখার্জির চিন্তাধারা দিক দিগন্তে ছড়িয়ে দিন শ্যামাপ্রসাদ মুখার্জির চিন্তাধারা দিক দিগন্তে ছড়িয়ে দিন ডক্টর দীনদয়াল উপাধ্যায়ের চিন্তা ভাবনা দিক দিগন্তে ছড়িয়ে দিন ভারত মাতা কি ভারত মাতা কি ভারত মাতা কি বন্ধুগণ আর কিছুক্ষণের মধ্যে ভারতীয় জনতা পার্টির নির্বাচনী ইস্তাহার সোনার বাংলা সংকল্পপত্র উন্মোচিত হতে যাচ্ছে বহু আকাঙ্ক্ষিত যারা ভারতীয় জনতা পার্টির নেতৃত্বে প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির নেতৃত্বে পশ্চিমবাংলায় একটা সরকার গঠন হোক পশ্চিমবাংলার মানুষ মুখী আছে বিগত দশ বছর এবং তারও আগে দীর্ঘ ৪৪ বছর ধরে যে সরকারগুলো চলেছে সেই সরকারে সোনার বাংলা লক্ষ্য রেখে বা বাংলার উন্নয়নের জন্য কোনো রকম সুনির্দিষ্ট ইস্তাহার বা ম্যানিফেস্টো ছিল না প্রাতিষ্ঠানিক সংঘর্ষ প্রাতিষ্ঠানিক হিংসা এবং দীর্ঘ সময় ধরে কখনো সাইন্টিফিক রিগিং নাম দিয়ে কখনো বা উন্মুক্তভাবে প্রশাসনের মদত নিয়ে পশ্চিমবাংলার বুকে যে সন্ত্রাসের রাজত্ব যে অস্থিরতার পরিবেশ তৈরি হয়েছে ভারতবর্ষের বুকে অন্য কোনো রাজ্যে এই পরিস্থিতি নেই রাজনৈতিক হিংসা হানাহানির পরিস্থিতি নেই নির্বাচনকে কেন্দ্র করে সে যত ছোট লেভেলেই হোক চাই ওটা স্কুলের নির্বাচন হোক কিংবা পঞ্চায়েত নির্বাচন হোক কিংবা মিউনিসিপ্যালিটি ইলেকশন হোক সর্বক্ষেত্রে আমরা হিংসার যে বাতাবরণ আর এই হিংসার বাতাবরণের জন্য পশ্চিমবঙ্গের বিনিয়োগ বা পশ্চিমবঙ্গে শিল্প বিমুখ হয়ে গেছে শিল্প বিমুখতার কারণে আজ পশ্চিমবঙ্গ বেকারত্বের সর্বোচ্চ সীমায় পৌঁছে গেছে যুব সমাজের হতাশা
কর্মসংস্থানহীনতা মহিলাদের উপর অত্যাচার দিনের পর দিন বেড়ে গেছে কোন রকম এর সুরাহানি পশ্চিমবঙ্গের মানুষ হতাশ হয়ে গেছে পশ্চিমবঙ্গের মানুষ দিনের পর দিন এই সরকারের মুখ থেকে দেউলিয়া সরকারের গল্প শুনেছে Well, you were looking at the program hosted by the BJP to release the manifesto for West Bengal, and they are calling it the Sonar Bangla Sankalpa Patra. And you, we will just go back to this as soon as the Home Minister starts speaking. 18টা এমপিসি দিয়েছেন, 2 কোটি 30 লক্ষ ভোট আমরা পেয়েছি, তার পিছনে মাননীয় অমিত ভাই অক্লান্ত পরিশ্রম, তিনি অভিভাবক হিসাবে বন্ধু হিসাবে আমাদের সহযোগিতা করেছেন এবং আশীর্বাদ দিয়েছেন যে কাজটা বাকি আছে 19-এ হাফ আর 21-এ সাফ সেই দিকে আমরা এগোচ্ছি সেই মহেন্দ্রক্ষণে মাননীয় অমিত ভাই উপস্থিত আছেন আমার বিশেষ কিছু বলার নেই কেবল আপনাদের কাছে সেতু বন্ধ হিসাবে পৌঁছে দেওয়া এই বিশেষ সংকল্পপত্রকে এবং পরবর্তীকালে যে সরকার তৈরি হবে সেই সরকারের সহযোগী হিসাবে সেই সোনার বাংলা তৈরি করার জন্য আমারও অক্লান্ত নিষ্ঠা থাকবে এইটুকু বলে আপনাদেরকে ধন্যবাদ জানাচ্ছি এবং ভারতীয় জনতা পার্টি যা বলে তা করে আমার তো মনে হয় যা বলে তার চেয়ে বেশি করে 370 ধারা আমরা হাঁটাবো বলেছিলাম আমিও বিশ্বাস করিনি যে আমি হয়তো দেখতে পাবো কিনা যে ধরনের জটিলতা বোঝানো হতো কিন্তু চুটকি বাজিয়ে 370 ধারা চলে যাবে আর একটা কাশ্মীর দুটো হয়ে যাবে এটা কেউ ভাবেননি যদি কাশ্মীরে 370 ধারা হাঁটতে পারে যদি রাম মন্দিরের প্রতিষ্ঠা হতে পারে যদি 3 তালাককে আমরা হাঁটাতে পারি পশ্চিমবাংলার পরিবর্তন করব এবং পশ্চিমবাংলার মানুষ প্রায় 45 বছর ধরে যে গণতন্ত্রের জন্য অধীর আগ্রহে অপেক্ষা করছেন যে সুরক্ষা সম্মানের জন্য অধীর আগ্রহে অপেক্ষা করছেন এবং আমাদের ভবিষ্যৎ প্রজন্ম যুবকরা যে সোনার বাংলা সংকল্পনা করছেন সেই কল্পনাকে বাস্তবে পরিণত করার জন্য তাদের স্বপ্নকে বাস্তবে পরিণত করে শ্যামা প্রসাদ স্বপ্নকে সফল করার জন্য আমরা পরিশ্রম করেছি Of the BJP in West Bengal, talking about how the BJP has in its tenure constructed the Ram Mandir, also removed the Teen Talak or the Triple Talak, and therefore the party assures the people of Bengal that in all matters of security, in all matters of self-respect and dignity, the party will be standing with the people. স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী মাননীয় সভাপতি মাননীয় নেতৃত্বগণকে অনুরোধ করছি ভারত মাতা কি ভারত মাতা কি ভারত মাতা কি ভারত মাতা কি বিজেপি জিন্দাবাদ বিজেপি জিন্দাবাদ মাননীয় স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী শ্রী অমিত শাহজিকে আমি অনুরোধ করছি আপনার বক্তব্য রাখবার জন্য মঞ্চ পর উপস্থিত বঙ্গাল ভারতীয় জনতা পার্টি কে অধ্যক্ষ श्रीमान दिलीप घोष जी हमारे महासचिव और बंगाल के प्रभारी श्रीमान कैलाश विजयवर्गीय जी केंद्रीय मंत्री देवश्री चौधरी जी केंद्रीय मंत्री श्रीमान बाबुल सुप्रियो जी अभी अभी चुनाव लड़ने के लिए जिन्होंने इस्तीफा दिया है ऐसे पूर्व सांसद श्री सफन दास गुप्ता जी भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष श्रीमान मुकुल रॉय जी भारतीय जनता पार्टी की सांसद श्रीमती लॉकेट चटर्जी जी
हमारे युवा सांसद श्री निशित प्रामाणिक जी, भारतीय जनता पार्टी के नेता जो सोनार बांग्ला के स्वप्न में हमारे साथ जुड़े हैं, श्रीमान दिनेश त्रिवेदी जी, रतिन बोस जी, धनपत अग्रवाल जी, और आज आए हुए सारे मीडिया जगत से पधारे हुए भाइयों बहनों और उपस्थित सभी भाजपा का नेतृत्वगण। मित्रों, भारतीय जनता पार्टी ने हमेशा चुनावी राजनीति में और लोकतंत्र के उत्सव चुनाव के अंदर घोषणा पत्र को, संकल्प पत्र को एक महत्वपूर्ण स्थान दिया है। कई सालों से संकल्प पत्र एक महज प्रक्रिया बनकर रह गया है, मगर जब से भारतीय जनता पार्टी की सरकारें बनने लगी तब से संकल्प पत्र का महत्व बढ़ने लगा, इसको ध्यान से देखे जाने लगा है। क्योंकि भाजपा की सरकारें बनने के बाद ही संकल्प पत्र पर सरकारें चलने लगी हैं। मैं दावे के साथ कहता हूं कि आप में से जो पत्रकार बंधु स्टडी करने का स्वभाव रखते होंगे, विश्लेषण करने का स्वभाव रखते होंगे, वो लोग जरूर भाजपा के सभी संकल्प पत्रों और सिद्धियों को तुलनात्मक कंपेरेटिव स्टडी जरूर करें। हमने ये पूरी प्रक्रिया को एक गंभीरता प्रदान की है, हमने ये पूरी प्रक्रिया को एक ऊंचाई प्रदान करी है, और इसीलिए घोषणा पत्र की जगह हमने संकल्प पत्र नाम देना उचित कहा है। क्योंकि एक संकल्प है पार्टी का कि आगे हम कैसे सोनार बांग्ला बनाएंगे, आगे पश्चिम बंगाल की जनता की अपेक्षाओं को हम किस तरह से इसकी पूर्ति करेंगे। ये सिर्फ घोषणा नहीं है, ये संकल्प है दुनिया के सबसे बड़े दल का, ये संकल्प है एक संगठन के आधार पर चलने वाली पार्टी का, ये संकल्प है देश में 16 से ज्यादा राज्यों में जिसकी सरकार है वो पार्टी का, ये संकल्प है जिसकी पूर्ण बहुमत की सरकार दो बार लगातार 30 साल के अस्थाई काल के बाद भारत में बनी है, उस पार्टी का यह संकल्प। इसलिए हमारे लिए ये संकल्प पत्र बहुत महत्वपूर्ण है। जैसे हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी ने आपको बताया, इसके लिए हमने बंगाल के जन जन तक पहुंचने का प्रयास किया है, अनेक विध प्रयास करे हैं, कहीं बक्से गए, कहीं ऑनलाइन सजेशन ले लिए गए, कहीं ट्विटर पर व्हाट्सएप पर उसको कलेक्ट कर लिया गया, कहीं संपर्क अभियान किया गया, कहीं गांवों में हमारे कार्यकर्ता ने घर घर जाकर पर्चे भराए, और ये संकल्पों को संग्रहित कर हमारे भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने इसको छान कर जनता की अपेक्षाओं को मूर्त स्वरूप देने के लिए और वो बजट के अनुकूल हो इसका भी डिटेल इसके अंदर ध्यान रखा गया है। और ये संकल्प पत्र आधारित है सोनार बांग्ला के हमारे स्वप्न के आधार पर। इसका मूल आधार सोनार बांग्ला की रचना है, और सोनार बांग्ला एक कोई कोरी कल्पना नहीं है। सदियों तक भारत का यह हिस्सा पश्चिम बंगाल देश की अगुवाई करता था, चाहे अध्यात्म का क्षेत्र हो, चाहे राजनीतिक क्षेत्र हो, चाहे विज्ञान का क्षेत्र हो, चाहे समाज सुधार का क्षेत्र हो, चाहे शिक्षा का क्षेत्र हो, चाहे साहित्य और कला का क्षेत्र हो, हर चीज बंगाल बाकी के भारत से आगे रहता था। और इसीलिए गोपाल कृष्ण गोखले कहते थे, व्हाट बंगाल थिंक्स टुडे इंडिया थिंक आफ्टर 50 ईयर। बंगाल इतना आगे होता था, आज के आजाद और प्रगतिशील भारत की नींव कल के बंगाल में रखी गई। यही पश्चिम बंगाल की भूमि है जहां पर आजादी का उद्घोष किया, यही वंदे मातरम मिला, यही जनगण मन मिला, यही सशस्त्र क्रांति का शंखनाद हुआ, और यहीं पर समाज सुधार की एक बड़ी शुरुआत हुई। और बंगाल हमेशा से देश और दुनिया का मार्गदर्शक रहा। स्वामी विवेकानंद, रामकृष्ण परमहंस, चैतन्य महाप्रभु, श्री अरविंदो, बाबा लोकनाथ, श्री अनुकूल चंद्र ठाकुर जैसे महान व्यक्तियों ने
न केवल बंगाल, न केवल भारत, दुनिया भर में आध्यात्म, चेतना और भक्ति का मार्ग प्रशस्त किया। जब पूरे देश अनेक प्रकार की कुरीतियों के अंदर घिरा गया था, सदियों की गुलामी के कारण अनेक प्रकार की अंधश्रद्धाएं देश की जंजीर बनकर जकड़ी हुई, तब बंगाल के सपूतों ने ही सामाजिक सुधार की शुरुआत की। गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर, राजा राममोहन राय, रानी रासमती, ईश्वर चंद्र विद्यासागर, माँ शारदा देवी, केशव चंद्र सेन, हरिचंद ठाकुर, पंचानंद वर्मा, ऐसे कई समाज सुधारकों ने यहाँ से एक समाज सुधार की ज्योति को जगाया, जो मसाल बनकर पूरे भारत के अंदर फैली। भारत के स्वतंत्रता संग्राम का नेतृत्व तो भी बंगाल ने ही किया। नेताजी सुभाष चंद्र बोस, मातंगिनी हाजरा, श्यामा प्रसाद मुखर्जी, शहीद खुदीराम बोस, प्रफुल्ल चंद्र चाकी, सूर्य सेन, बागा जतीन, बीना दास जैसे कई महान नायकों ने हमारी आजादी के आंदोलन को एक आकार देने का काम किया। और बंगाल शिक्षा, विज्ञान, साहित्य, कला, खेल हर जगह पे अपना परचम लहराए उठे हैं। मगर आज पिछले 73 वर्षों के बाद अनेक आघात झेलते ये सभी क्षेत्रों में लगता है कि बंगाल कहीं पर पिछड़ने की शुरुआत हुई है, काफी कुछ पिछड़ गया है। एक समय था जब देश के इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन का 30% हिस्सा बंगाल से आता था, वो घटते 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 आज 3.5% पर, 3% पर पहुंचा है। और इसका कारण 73 वर्षों का कुशासन है, और विशेषकर 67 से लेकर आज तक लेफ्ट का शासन और ममता दीदी का शासन ही इसका परिणाम है। जो बंगाल की महिला है, जो बंगाल महिलाओं के अधिकार के लिए यहीं से देश भर में एक नया संदेश भेजती थी, आज महिलाओं के लिए सबसे असुरक्षित राज्यों में से एक राज्य बंगाल है। वर्षों की निष्क्रियता ने युवाओं के सपने को भंग किया है। वर्षों की निष्क्रियता ने रोजगार की सृजन को, इसकी जंजीर, इसकी लड़ी को तोड़ने का काम किया है। और आज ईश्वर चंद्र विद्यासागर और विवेकानंद की भूमि पर युवा निराश होकर घूमता है। पिछले 10 वर्ष में बंगाल के अंदर तृणमूल कांग्रेस के कुशासन ने एक काले अध्याय की शुरुआत की है, और सभी दृष्टि से चारों ओर निराशा व्याप्त हुई है। 10 वर्ष में ममता बनर्जी ने, यहाँ की मुख्यमंत्री जी ने अपनी वोट बैंक के लिए तुष्टीकरण की राजनीति को चरम सीमा पर पहुंचा है। देश की सुरक्षा, देश के अंदर घुसपैठ और गायों की तस्करी जैसे संवेदनशील विषयों को भी उन्होंने वोट बैंक की राजनीति के साथ जोड़कर देखा है। बंगाल के परंपरागत उत्सव को भी वोट की राजनीति के साथ जोड़कर देखा है। पिछले 10 वर्षों में ममता जी ने सफलतापूर्वक 3 ही काम किए हैं। पहला काम है एडमिनिस्ट्रेशन का पूर्ण पोलिटिजाइजेशन, राजनीतिकरण कर दिया, पूरे एडमिनिस्ट्रेशन का राजनीतिकरण करा, पॉलिटिक्स का क्रिमिनलाइजेशन कर दिया और करप्शन को इंस्टीट्यूशनलाइज करने का काम ममता बनर्जी की सरकार ने किया है। आज घुसपैठिए बेरोक टोक अंदर आ रहे हैं। 70 साल से जो शरणार्थी यहां आए हैं वो अपनी नागरिकता कब मिलेगी वो राह देख रहे हैं, मगर बंगाल सरकार और बंगाल की मुख्यमंत्री उनको नागरिकता देने का नहीं, इसका विरोध करने का ऐलान करती है। सारे त्योहार मनाने के लिए कोर्ट को अप्रोच करना पड़ता है। 3 शिक्षक जो कहते हैं हमें उर्दू माध्यम की स्कूल नहीं चाहिए, बंगाली माध्यम की स्कूल चाहिए, उनको गोलियों से भून दिया जाता है, उनके पोस्टमार्टम तक नहीं होते। राजनीतिक हिंसा परम सीमा तक पहुंची है। पंचायत के चुनाव बंगाल की जनता ने देखे हैं, ना आप वोट डाल पाए, ना प्रत्याशी बन पाए, ना अपना प्रतिनिधि चुन पाए। 130 से ज्यादा भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं की लड़ाई हत्या हुई है और राजनीतिक हिंसा पीक पर है। मित्रों, 67 से यहां ऐसी सरकारें रही जिन्होंने केंद्र के साथ लड़ाई करने का काम किया है। हमारे फेडरल स्ट्रक्चर में मतभेद का तो स्थान है, मनभेद का स्थान नहीं है। हमारे फेडरल स्ट्रक्चर में इश्यू बेस्ड विरोध तो है मगर अंधा विरोध नहीं है। हमारे फेडरल स्ट्रक्चर में राज्य और केंद्र दोनों
एक दूसरे के पूरक होकर राज्यों का विकास करें और पूरे राज्यों का विकास मिलकर भारत का विकास हो, ये हमारे फेडरल स्ट्रक्चर की कल्पना है। मगर पहले कम्युनिस्टों ने और बाद में ममता दीदी ने इसको तोड़ा है और हमारा जो संकल्प पत्र है वो इसीलिए हम असल परिवर्तन के लिए लाए हैं, सोनाल बांग्ला के निर्माण के लिए लाए हैं। ये बात लेकर भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता 2016 से बंगाल की जनता के बीच में काम कर रहे हैं और मैं बंगाल की जनता का आज हृदय से धन्यवाद करना चाहता हूं। चाहे संगठन के निर्माण की बात हो, चाहे हमारी पार्टी को आगे बढ़ाने की बात हो, चाहे हमारी पार्टी की विचारधारा की स्वीकृति की बात हो, चाहे लोकसभा के चुनाव में 18 सीटें देकर एक बहुत मजबूत नींव डालने का बात हो, हमें बंगाल की जनता ने समर्थन दिया और हम मानते हैं कि हमारी नैतिक जिम्मेदारी है और हमारा एक कर्तव्य भी है कि बंगाल की जनता की इच्छाओं को आकांक्षाओं को हम पूरा करें और इसको आगे बढ़ाने का काम करें। इसलिए हमें सोनार बंगला संकल्प पत्र लेकर आज आपके सामने उपस्थित हुए हैं। मैं इसके कुछ प्रमुख बिंदु पढ़ता हूं, बहुत डिटेल इसको तैयार किया गया है, मैंने खुद उसको देखा है। कोई पत्रकार बाद में बातचीत में मुझे ऐसा न पूछे कि इसके पैसे कहां से आएंगे, क्योंकि बंगाल के बजट के 15% से ज्यादा नहीं है। आने पाई का हिसाब कर इस बनाया गया है, मैं बनिया हूं, मुझ पर भरोसा रखना, हमने जो कहा है वो सब हम कर पाए ऐसी स्थिति में। मित्रों, सबसे पहले हम राज्य सरकार की सभी नौकरियों में महिलाओं को 33% आरक्षण देकर महिलाओं को आगे बढ़ाने का काम। हम पीएम किसान सम्मान निधि योजना को आगे बढ़ाते हुए 75,00,000 किसानों को जो 18,000 रुपया 3 साल से ममता दीदी ने नहीं पहुंचाया है वो एक साथ कोई कट मनी के बगैर सीधा इनके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करने का काम किया। और उसके बाद हर साल भारत सरकार के 6,000 रुपया जो आता है इसके अंदर राज्य सरकार का 4,000 रुपया जोड़कर 10,000 रुपया किसानों को देने का काम किया। सभी मत्स्य पालकों को, मछुआरों को प्रतिवर्ष 6,000 रुपये की सहायता देने का काम ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार करेगी। मोदी जी एक यूनिक योजना लेकर आए हैं, देश के 60 करोड़ गरीबों को 5,00,000 तक का स्वास्थ्य के लिए कोई खर्चा न करना पड़े, आयुष्मान भारत योजना। राजनीति, जैसे मैंने कहा कि दुश्मनी का जो भाव होता है ये यहां तक गया है कि बंगाल के गरीबों को ये 5,00,000 रुपया नहीं मिलता है। हमने तय किया है कि पहले ही कैबिनेट के अंदर बंगाल के हर गरीब को आयुष्मान भारत योजना का लाभ पहुंच पाए, इसके लिए हम करेंगे। हमने तय किया है कि व्यक्ति क्या सीमा पार से परिंदा भी पैर न मार पाए, इस तरह की सीमा सुरक्षा की व्यवस्था। घुसपैठ को पूर्णतया बंद करने का काम बनने वाली भारतीय जनता पार्टी की बंगाल सरकार करेगी। और समयबद्ध तरीके से बॉर्डर फेंसिंग को स्ट्रेंथनिंग करना, आउटपोस्टों को स्ट्रेंथनिंग करना, सीसीटीवी सर्वेलेंस से थानों को जोड़ना और थानों की घुसपैठ जब होती है तो जिम्मेदारी तय करना, ये सारे काम हम करेंगे। मित्रों, हमने तय किया है कि पूरे देश भर में बेरोक टोक हर धर्म का त्यौहार मनाया जाए, विशेषकर सरस्वती पूजा, दुर्गा पूजा का त्यौहार मनाने के लिए भाजपा सरकार बनने के बाद किसी को कोर्ट की मदद की जरूरत नहीं पड़ेगी। हमने तय किया है कि 70 साल से जो शरणार्थी यहां पर आकर बसे हैं, जिनको इनके मन में दर्द है कि हम वहां से शरणार्थी बनकर आए, आज हमारी नागरिकता नहीं है, 70 साल से वो अवैध तरीके से रहे हैं, सिटीजनशिप अमेंडमेंट को पहली ही कैबिनेट में लागू कर वो सभी को नागरिकता देने का काम ये भारतीय जनता पार्टी की को। मुख्यमंत्री शरणार्थी कल्याण योजना के तहत प्रत्येक शरणार्थी परिवार को 5 साल तक डीबीटी से 10,000 रुपया प्रतिवर्ष
हम ट्रांसफर करने का काम करेंगे जिससे सम्मान पूर्वक वो रिहेबिलिट हो पाए। ओबीसी आरक्षण की सूची में महिष्य, तिल्ली और अन्य हिंदू समुदाय जो रह चुके हैं, रह गए हैं, उनको समाविष्ट करने का काम भी ये भारतीय जनता पार्टी की बनने वाली सरकार करेगी। हमने सभी महिलाओं के लिए केजी से पीजी तक की पढ़ाई निःशुल्क करने का निर्णय कराया है। कोई भी महिला हो, कोई भी बच्ची हो, केजी से पीजी तक सारी पढ़ाई का खर्चा बंगाल सरकार, जो भारतीय जनता पार्टी की बढ़ेगी बनेगी, वो उठाएगी। पब्लिक ट्रांसपोर्ट में सारी महिलाओं के लिए निशुल्क यात्रा की व्यवस्था भारतीय जनता पार्टी करेगी। कृषक सुरक्षा योजना के तहत हम हर भूमिहीन किसान को 4000 रुपये की साल की सहायता देंगे। उत्तर बंगाल, जंगल महल और सुंदरवन क्षेत्र में भारत सरकार की सहायता से 3 नए एम्स बनाएंगे जिससे इनको कलकत्ते तक ना आना पड़े। हर परिवार में कम से कम एक सदस्य को रोजगार देने का वादा भारतीय जनता पार्टी की सरकार करती है। कोई ऐसा परिवार नहीं होगा जिसमें 5 साल में एक सदस्य को रोजगार नहीं मिला होगा। और खस्ता आर्थिक हालत के चलते बंगाल के कर्मचारियों को पश्चिम बंगाल सरकार 7वें वेतन आयोग को इम्प्लीमेंट नहीं कर पाई है। हमने तय किया है कि सरकार बनने के बाद 7वां वेतन आयोग सभी सरकारी कर्मचारियों को मिलेगा। यहाँ पर करप्शन ने सारी लिमिटेड तोड़ दी, इंतहा हो गई है करप्शन की। हम सीएमओ के अंतर्गत एक एंटी करप्शन हेल्पलाइन की शुरुआत करेंगे। कोई भी नागरिक कंप्लेन सीधी मुख्यमंत्री जी को पहुंचा पाएगा। हर परिवार को शौचालय और साफ पीने का पानी, जो भारत सरकार की ही योजना है, मगर मैंने जैसा कहा दुश्मनी की राजनीति के कारण इसका इम्प्लीमेंटेशन ढंग से नहीं होता है। हम इसको आगे बढ़ाने का काम करेंगे और पूरा करेंगे। नोबेल प्राइज की तर्ज पर, टैगोर प्राइज और ऑस्कार की तर्ज पर सत्यजीत रे इंटरनेशनल अवार्ड की स्थापना कर बंगाल का सांस्कृतिक वैभव वापिस लाने की हम करेंगे। 11000 करोड़ का सोनार बांग्ला फंड की शुरुआत करेंगे, जो बंगाल के साहित्य, कला, संस्कृति और सारी विधाओं को प्रमोट करने का काम करेंगे। हम बालिका आलो के तहत दलित, आदिवासी, पिछड़े और आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग की लड़कियों को छात्र जीवन के दौरान आर्थिक सहायता प्रदान करेंगे। कक्षा 6 में प्रवेश करने वाली बालिका को 3000 रुपया, 9 में प्रवेश करने वाली बालिका के अभिभावकों को 5000, 11 में प्रवेश करने पर 7000 और 12 में प्रवेश करने पर 10000 रुपया की सहायता माता पिता को दी जाएगी। विधवा पेंशन को 1000 से बढ़ाकर 3000 का करेंगे। हम प्रदेश में 9 महिला पुलिस बटालियन और 3 महिला पुलिस रिजर्व बटालियन कर महिलाओं की सुरक्षा को सुनिश्चित करने का काम करेंगे। हम लघु, सीमांत और भूमिहीन किसानों के बच्चों को ग्रेजुएशन तक की पूरी शिक्षा फ्री ऑफ कॉस्ट बंगाल सरकार करने का काम करेंगे। फसल का सही दाम मिले यह सुनिश्चित करने के लिए लगभग 5000 करोड़ का इंटरवेंशन फंड बनाएंगे, जो दाम जब गिरेंगे सरकार बाजार में आकर इनकी उपज को खरीदेगी और इसके दामों को हम सुरक्षित रखने का काम करेंगे। एक कृषक सुरक्षा इंफ्रास्ट्रक्चर फंड जो 20000 करोड़ की लागत से बनेगा, वो कृषि के इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ावा देने का काम करेगा। लघु, सीमांत और भूमिहीन किसानों को और मछुआरों को 3 लाख तक का एक्सीडेंट बीमा सरकार के खजाने से दिया जाएगा। राज्य भर के सभी किसानों को किसान क्रेडिट कार्ड अपग्रेड कर रुपे कार्ड देकर उनको सहूलियत देंगे। हम मुख्यमंत्री कार्यालय के अंतर्गत एक कृषक सुरक्षा MSP टास्क फोर्स का भी गठन करेंगे, जो 5000 करोड़ का जो फंड बना है वो उसको फीडबैक देने का काम करेगा। हमने प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना को लागू कर नौकाओं का 100%
मशीनीकरण हम सुनिश्चित करेंगे, जो ममता जी ने 5 साल के पहले वादा किया था मगर वो पूरा नहीं कर पाई है। सिंचित क्षेत्र के अंदर 5 साल में 50% की हम वृद्धि करेंगे। बांग्ला श्वेत क्रांति की शुरुआत 1000 करोड़ के शुरुआती फंड के साथ करेंगे, जिसके माध्यम से अमूल के साथ मिलकर बड़े बड़े कोल्ड स्टोरेज और बड़े बड़े मिल्क प्रोसेसिंग यूनिट यहां पर लगाए जाएंगे और 5 मेगा दूध प्रोसेसिंग यूनिट राज्य के 5 जोन में बनाने का काम भारतीय जनता पार्टी की सरकार करेगी। मुर्शिदाबाद में मलबरी रेशम रिसर्च सेंटर और प्रशिक्षण केंद्र की शुरुआत करेंगे। जहां तक स्वास्थ्य का सवाल है, आगे मैंने कहा आयुष्मान भारत को लागू करेंगे, 3 एम्स बनाएंगे और स्वास्थ्य व्यवस्था को सुदृढ़ करने के लिए 10,000 करोड़ की लागत से कादम्बिनी गांगुली हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर फंड निर्माण करेंगे, जो तहसील सेंटर पर के स्वास्थ्य सुविधाओं को स्ट्रेंथ करेगी। आशा कर्मचारियों के बेसिक मानदेय प्रतिमाह 4,500 है, उसको बढ़ाकर हम 6,000 रुपया करने का काम करेंगे। हम 900 नई 108 एम्बुलेंस सेवा लॉन्च करेंगे। हम 2025 तक नर्सिंग कॉलेज की सीटों को और मेडिकल ग्रेजुएट्स की सीटों को इंक्लूडिंग पोस्ट ग्रेजुएशन 2 गुना करने का इंफ्रास्ट्रक्चर बनाएंगे। हम वन नेशन वन हेल्थ आईडी कार्ड की शुरुआत करेंगे। हम 10,000 स्टार्टअप्स जो 25 लाख तक की राशि को सब्सिडाइज ऋण प्रदान करने का काम भारतीय जनता पार्टी की बंगाल सरकार करेगी। हम शिक्षित युवाओं के लिए रोजगारों का सृजन को ध्यान में रखते हुए प्रत्येक ब्लॉक में नेताजी सुभाष चंद्र बोस बीपीओ की स्थापना करेंगे। विद्यालयों के बुनियादी ढांचे को विकास के लिए 20,000 करोड़ का ईश्वर चंद्र विद्यासागर फंड का निर्माण करेंगे, जो सभी स्कूलों की मरम्मत, खेल के मैदान, शौचालय, स्वच्छ पीने का पानी, बिजली, कंप्यूटर और आधुनिक प्रयोगशाला के निर्माण में काम आएगी, जो आज बंगाल के अंदर प्रक्रिया 10 साल से बिल्कुल बंद पड़ी है। हम आईआईटी और आईआईएम की तर्ज पर 5 बहुविषयक शिक्षण एवं अनुसंधान विश्वविद्यालय मेहरू की स्थापना करेंगे। हम कुरमाली, संथाली, राजवंशी और नेपाली जैसी क्षेत्रीय भाषाओं को बढ़ावा देने के लिए स्कूलों को प्रोत्साहित करेंगे। हम राज्य सरकार की सभी नौकरियों के लिए एक कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट की शुरुआत करेंगे, जिससे भर्तियों में करप्शन पर नकेल कसी जा सके। हम प्रदेश में खेल संबंधित संरचना के लिए 2000 करोड़ का घोष्टा बिहारी पाल खेल विकास कोष बनाएंगे। हम सेलन मन्ना स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी की भी स्थापना करेंगे। हम हर साल खेलो बांग्ला महाकुंभ का आयोजन कर युवाओं को एक खेल के लिए नेशनल प्लेटफॉर्म देने का काम करेंगे। हम सोनार बांग्ला आयोग की स्थापना कर सुशासन की दिशा में एक नई पहल करेंगे। हम अम्फान, बुलबुल, आइला साइक्लोन के राहत कार्यों में भ्रष्टाचार की जांच के लिए एसटीएफ की स्थापना कर जिन्होंने भ्रष्टाचार किया है वो सबको कानून के सामने खड़ा करने का काम करेंगे। कोल माफिया, बालू माफिया, पानी टैंकर माफिया, ये तीनों के लिए एक अलग टास्क फोर्स की भी रचना होगी। सामुदायिक हिंसा, राजनीतिक हिंसा, अवैध हथियार, मादक पदार्थ का व्यापार, जबरन जमीन का अधिग्रहण, नकली नोट और गो तस्करी के लिए भी एक समुचित तंत्र बनाया जाएगा, जो एक दूसरे के कोऑर्डिनेशन से ये सभी माफियाओं पर नकेल कसने का काम करेंगे। जितनी भी राजनीतिक हिंसा चाहे किसी भी पार्टी के कार्यकर्ता की हुई हो, वो सभी की जांच के लिए एसआईटी का गठन करेंगे और सभी राजनीतिक हिंसा के पीड़ितों की सहायता के लिए हम 25 लाख रुपया हर परिवार को देने का काम करेंगे। हम अर्धसैनिक बलों में नारायणी सेना बटालियन की स्थापना करेंगे और हमें वादा करते हैं पश्चिम बंगाल की जनता को कि पहले कम्युनिस्ट और बाद में तृणमूल कांग्रेस ने जो सत्ता में होता है वो सत्ता बरकरार करने के लिए हिंसा चुनावों में करते हैं। हम निष्पक्ष चुनाव हो वो सुनिश्चित करेंगे और राजनीतिक हिंसा बंगाल के अंदर भूतकाल बना जाएगी। एंटी करप्शन ब्यूरो पर
एक डीजी कक्षा के पद का निर्माण कर उसको हम स्ट्रेंथी करने का प्रयास करेंगे। पश्चिम बंगाल विसल ब्लोअर कानून बनाकर हम विसल ब्लोअर को प्रोटेक्शन देने का काम करेंगे। आर्थिक विकास के लिए भी हमने ढेर सारा सोचा है। हम निवेशकों के लिए इन्वेस्ट बांग्ला की स्थापना करेंगे, जिसके माध्यम से निवेशक तेजी से बिना किसी अड़चन से एक प्रदेश में यह प्रदेश में निवेश कर सके। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की रैंकिंग में बंगाल को शीर्ष 1-3 स्थान में ले जाने का लक्ष्य हमने रखा है। हम 100% गारंटी कवर के साथ MSME को 10 लाख तक की बिना गारंटी की लोन प्रदान करने का एक प्लेटफॉर्म भी बनाएंगे। एमएसएमई को पहले 5 वर्षों के लिए 2 रुपया प्रति यूनिट के दर पर बिजली देने का काम करेंगे। 4 मेगा फूड पार्क, 10 लघु स्तर पर फूड पार्क, 1 चाय पार्क, 2 सी फूड प्रोसेसिंग पार्क की स्थापना कर बंगाल के अंदर रोजगारी की निर्मित का काम हम आगे चलाएंगे। 1500 करोड़ के फंड के माध्यम से जूट उद्योग का सारे जूट मिलों का मॉडर्नाइजेशन करने के लिए, ये बेसिक फंड होगा, बाद में लोन लेना पड़ेगा, परंतु उसके मॉडर्नाइजेशन की प्रक्रिया को हम चालू करेंगे। लेदर इंडस्ट्रियल पार्क, आयरन एंड स्टील इंजीनियरिंग इंडस्ट्रियल पार्क, फार्मा, ऑटो इंडस्ट्री और ज्वेलरी पार्क के लिए हम इंफ्रास्ट्रक्चर देने का काम, जो प्राइवेट में आना चाहेंगे उसको देने का काम करेंगे। हम सिंगल विंडो क्लियरिंग सिस्टम को भी 15 दिनों के अंदर ही परमिशन मिल जाए इस प्रकार से लॉन्च करेंगे। सिंगल विंडो से मेरा मतलब भतीजा नहीं है, 7 अर्थ में सिंगल विंडो सिस्टम होगा जो अफसर चलाएंगे। इंफ्रास्ट्रक्चर में ढेर सारी चीजें हमने सोची है। गुरुदेव रूरल एडवांसमेंट मिशन ग्राम के तहत ग्रामीण क्षेत्र में इंफ्रास्ट्रक्चर के विकास के लिए अगले 5 साल में 2 लाख करोड़ का फंड देंगे। उज्जवल बांग्ला मिशन के तहत शहरी क्षेत्रों में इंफ्रास्ट्रक्चर के विकास के लिए अगले 5 साल में 30,000 करोड़ का फंड का आवंटन करेंगे। 675 किलोमीटर नेताजी एक्सप्रेस वे जो कोलकाता और सिलीगुड़ी के बीच में है, इसके निर्माण की हम शुरुआत करेंगे और भारत सरकार की मदद से 1 लाख करोड़ के सड़कों का जाल बिछाने का काम हम करेंगे। बागडोगरा एयरपोर्ट को इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनाने के लिए हम भारत सरकार की सहायता लेंगे। मालदा बालूरघाट कुचबिहार एयरपोर्ट को उड़ान योजना के तहत लाकर वहां पर पर्यटक जा पाए, वहां आ पाए और वहां से जा पाए, इस प्रकार का हम काम करेंगे। पुरुलिया में घरेलू एयरपोर्ट का निर्माण हम करेंगे। लगभग 10,000 करोड़ की लागत से प्रतिबाड़ी पुरस्कार जल फंड की स्थापना कर 24 घंटे 7 दिन स्वच्छ पेयजल की आपूर्ति हम सुनिश्चित करेंगे। हम बस सेवाओं के पुनरुद्धार करने के लिए 10,000 करोड़ और बस टर्मिनलों के निर्माण के लिए 4600 करोड़ का निवेश करेंगे। बंदरगाहों का आधुनिकरण करने के लिए भी भारत सरकार की मदद ली जाएगी। बंदरगाहों के साथ ही आगे जो मैंने कहा है वो सारे औद्योगिक क्लस्टर बनाकर एक अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर और ट्रांसपोर्टेशन की कॉस्ट कम हो, इस प्रकार की हम करेंगे। सारी रेल परियोजनाओं को सारी बाधाओं को दूर करते हुए जल्दी से पूरा करने के लिए हम आगे बढ़ेंगे। हम बंगाल की संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए सभी राज्यों की राजधानियों और विदेश में चयनित शहरों में गुरुदेव सेंटर फॉर कल्चर एक्सलेंस की स्थापना करेंगे। हम गंगा सागर मेले को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहचान दिलाने के लिए 2500 करोड़ रुपए का फंड देकर उसको वैश्विक ख्याति देंगे। राज्य में पुरोहित कल्याण बोर्ड की स्थापना कर सभी पुरोहित को 30,000 का मासिक मानदेय सुनिश्चित करेंगे और चैतन्य महाप्रभु की परंपरा में जितने भी कीर्तनकार 60 साल की आयु को पार कर गए हैं उनको भी 3,000 रुपए का हम वेतनमान देंगे। चैतन्य महाप्रभु आध्यात्मिक संस्थान के तहत जितनी भी बंगाल के अंदर विचारधाराएं हैं, आध्यात्मिक विचारधाराएं हैं, सबको उन्नत करने के लिए वहां पर एक संस्थान निर्माण किया जाएगा। धार्मिक स्थानों के नवीनीकरण, मंदिरों के नवीनीकरण के लिए, मरम्मत के लिए 100 करोड़ रुपए के फंड की हम
स्थापना करेंगे। हम दुनिया भर में नेताजी और आजाद हिंद फौज की ऐतिहासिक यात्रा का जितनी भी स्मारिकाएं है उसको संयोजित कर स्ट्रेंथी करने के लिए 1,000 करोड़ भारत सरकार के सहयोग से हम करेंगे। संयुक्त राष्ट्र संघ में बंगाली भाषा को आधिकारिक भाषा बनाने के लिए बंगाल सरकार पूरा प्रयास करेगी। सरकार के सभी दस्तावेजों, आदेशों और पत्राचारों में बंगाली का अनिवार्य उपयोग करने के लिए मैंडेटरी अध्यादेश निकाला जाएगा। ठाकुर पंचानन बर्मन के नाम पर संग्रहालय, स्मारक और भव्य मूर्ति के निर्माण के लिए 250 करोड़ रुपए का फंड बनाया जाएगा। हम सोनापुर में महानायक उत्तम कुमार फिल्म सिटी की स्थापना करेंगे, जो फिर से एक बार बंगाल को फिल्मों की दुनिया में हब बनाने का काम करेंगे। हम बंगाल की समृद्ध विशाल विरासत को प्रदर्शित करने हेतु कोलकाता में एक विश्व स्तरीय सोनार बांग्ला संग्रहालय का निर्माण करेंगे और 23 जनवरी पराक्रम दिवस को भव्य रूप से बनाने के लिए मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में हमेशा के लिए एक कमेटी बनाई जाएगी, जो देश भर में नेताजी के जन्मदिवस को, पराक्रम दिवस को मनाने का काम करेगी। हम अवीन्द्रनाथ टैगोर प्रतिभा हाट का आयोजन करेंगे। शांति निकेतन को भारत में एक नवीन प्रकार का सांस्कृतिक अध्ययन केंद्र के रूप में प्रस्तावित करने के लिए 150 करोड़ रुपया आवंटित कर शांति निकेतन को हम विश्व के अंदर प्रतिष्ठा दिलाने का काम करेंगे। कोलकाता में दुर्गा पूजा को अंतर्राष्ट्रीय मानचित्र पर डालकर इसकी जीवंतता को बढ़ावा देकर दुनिया भर के पर्यटक दुर्गा पूजा में आए, न कि दुर्गा पूजा को करने के लिए कोर्ट की परमिशन की जरूरत पड़े, मगर दुनिया भर से लोग यहाँ देखने आए, इस प्रकार की व्यवस्था करेंगे। हुगली नदी के किनारे विश्व स्तरीय घाट का निर्माण कर भव्य गंगा आरती का दैनंदिन आयोजन एक भारतीय जनता पार्टी की सरकार करेगी। हम स्कूल में बांग्ला एवं अन्य स्थानिक भाषाएं की पढ़ाई को 10वीं कक्षा तक अनिवार्य करेंगे। मीडियम कोई भी होगा, सभी को बांग्ला भाषा पढ़नी पड़ेगी, बांग्ला में पढ़ाना पड़ेगा। हम राज्य भर के तकनीकी, कानून और मेडिकल सभी कोर्सों के अंदर बांग्ला माध्यम में पढ़ाई की शुरुआत करेंगे। इंजीनियरिंग और मेडिकल कोर्स का संपूर्ण भावानुवाद कर बांग्ला में बच्चा इंजीनियर भी बन पाए, डॉक्टर भी बन पाए, इसकी शुरुआत करेंगे। अभी बिहार सरकार ने इसकी शुरुआत करी है। बांग्ला और स्थानीय भाषाओं के उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले विद्यार्थियों को विशेष छात्रवृत्ति हम प्रदान करेंगे, जिससे इस दिशा में वो प्रवृत्त हो सके। हम सभी विश्वविद्यालयों में सुभाष चंद्र बोस, ईश्वर चंद्र विद्यासागर, बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय, रास बिहारी बोस और महर्षि अरविंदो, ये सब महानायकों के लिए चेयर स्थापित करने के लिए प्रयास करेंगे, जिससे देश भर के अंदर और दुनिया में अंदर बंगाल की संस्कृति का जयघोष हो सके। हम कोलकाता अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का आयोजन करेंगे। अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह में भाग लेने के लिए टॉलीवुड फिल्म निर्माताओं को हम सहायता प्रदान करेंगे। हम पर्यटन उद्योग के सभी मुद्दों को समग्र रूप से संकलित कर नई पर्यटन नीति भी बनाएंगे, जिससे बंगाल पर्यटन का हब बन सके। लगभग इसके लिए 1,000 करोड़ का शुरुआती फंड होगा, जो इंफ्रास्ट्रक्चर का काम नहीं करेगा, मगर फिजिबिलिटी रिपोर्ट्स वगैरह तैयार करने का काम करेंगे। हम प्रदेश में 9 अलग अलग टूरिस्ट सर्किट स्थापना करेंगे, जैसे शक्तिपीठ सर्किट, चैतन्य महाप्रभु सर्किट, हिमालय बौद्ध सर्किट, राजवंशी सर्किट, जंगल महल सर्किट, सुंदरवन सर्किट, राजबारी सर्किट, क्वीन ऑफ हिल्स सर्किट और कोस्टल सर्किट। हम हॉस्पिटैलिटी क्षेत्र में 50 लाख तक के लोन पर सब्सिडी देंगे और उसको 3 साल तक सभी करों से मुक्ति देने का काम भारतीय जनता पार्टी की बंगाल सरकार करेगी। हम प्रदेश भर में अन्नपूर्णा कैंटीनों की स्थापना करेंगे, जिसमें आम जनता को मात्र 5 रुपये की दर से दिन में 3 बार पोषण युक्त आहार मिल पाए, इसको सुनिश्चित करेंगे। हम पीडीएस लाभार्थियों को चावल या गेहूं 1 रुपया प्रति किलो, दाल 30 रुपया प्रति किलो और नमक 3 रुपया प्रति किलो और चीनी 5 रुपया
प्रति किलो के दर से उपलब्ध कराएंगे और मैं वादा करता हूं इसमें कोई चोरी नहीं होगी, कोई कटमनी नहीं होगा, कोई टोलबाजी नहीं। हम बिना भ्रष्टाचार और भेदभाव के एससी एसटी सर्टिफिकेट को भी देने की इलेक्ट्रॉनिक व्यवस्था करेंगे। आप लोगों को लगेगा कि ये क्या लेकर आए हैं, इस जमाने में एससी एसटी सर्टिफिकेट के लिए भ्रष्टाचार होता है? हाँ जी, बंगाल के अंदर एसटी एससी सर्टिफिकेट के लिए 100 से 500 रुपए का भ्रष्टाचार होता है और दीदी को लगता है कि 500 रुपए का भ्रष्टाचार कोई भ्रष्टाचार नहीं है। कल ही उन्होंने सर्टिफिकेट दिया है। पौंड क्षत्रिय समाज के लिए डेवलपमेंट बोर्ड की स्थापना करेंगे। संथाल, उराव, मुंडा, भूमिज तथा अन्य आदिवासी समूहों को मिलाकर एक अलग डेवलपमेंट बोर्ड की स्थापना की जाएगी। उत्तर बंगाल डेवलपमेंट बोर्ड, चाय सुंदरवन और जंगल महल के डेवलपमेंट बोर्ड की स्थापना भी भारतीय जनता पार्टी की सरकार करेगी, क्योंकि सारे क्षेत्र विकास की दृष्टि से काफी बिछड़ गए। चाय बागानों के श्रमिकों के वेतन को बढ़ाकर 350 रुपया प्रतिदिन करने का निर्णय भारतीय जनता पार्टी की सरकार करेगी। चाय बागान, सिंकोना बागान, वन ग्राम और दार्जिलिंग इंप्रूवमेंट फंड की भूमि पर रहने वाले सभी लोगों को हम पट्टा देकर मालिक बनाने का काम करेंगे। मतुआ दलपतियों को 3000 रुपए की मासिक पेंशन प्रदान करेंगे। झारग्राम में पंडित रघुनाथ मुर्मू जनजातीय विश्वविद्यालय की स्थापना कर हम आदिवासी बच्चों के लिए एक अच्छी पढ़ने की व्यवस्था करेंगे। हर तहसील में एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल भारत सरकार की योजना है, मगर आज तक यहाँ इम्प्लीमेंट नहीं हुई है। इसको हम टाइम बाउंड तरीके से इम्प्लीमेंट कर हर तहसील में एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल आदिवासी बच्चों के लिए करेंगे। कोलकाता को एक वैश्विक शहर में बदलने के लिए 22,000 करोड़ की लागत से कोलकाता विकास फंड की हम रचना करेंगे। 22,000 करोड़ का आंकड़ा आपको ऑड लगेगा, मगर इसका डिटेल प्लानिंग किया गया है, इसलिए इस आंकड़े को 22,000 करोड़ रखा गया है। हम शहर में पार्किंग में आसानी से सभी यातायात के क्षेत्रों में पार्किंग मिल सके, इसलिए 10 मल्टी स्टोरी पार्किंग का निर्माण करेंगे। यूनेस्को हेरिटेज सिटी टैग प्राप्त करने के लिए हम कोलकाता को इसकी पात्र बनाने के लिए 500 करोड़ का निवेश कर उसका प्रयास करेंगे। 10 स्मॉक टावर का हम स्थापना करेंगे। कालीघाट की आदि गंगा नदी को पुनर्जीवित करने के लिए सीवरेज कचरे के डंपिंग पर रोक लगाकर नदी की सफाई को एक मिशन मोड के अंदर हम पूर्ण करेंगे। हम बड़ा नगर बाली और हावड़ा में नमामि गंगे योजना को क्रियान्वयन में तेजी लाएंगे। हालांकि स्कीम केंद्र सरकार की है, मगर अभी राज्य सरकार का सहयोग नहीं मिल रहा है। ये सहयोग लेकर माँ गंगा को निर्मल करने का काम हम करेंगे। हम घटल, कांडी और उत्तर बंगाल में बाढ़ नियंत्रण और प्रबंधन का मास्टर प्लान लेकर उसको बाढ़ से कम नुकसान हो इस प्रकार का क्षेत्र बनाएंगे। मित्रों, ढेर सारी और भी घोषणाएं हमारी हैं, सभी बातें मैं यहाँ पर नहीं रख सकता, मगर मैं आपको इतना ही कहना चाहता हूँ, आपके माध्यम से बंगाल की जनता को इतनी ही अपील करना चाहता हूं कि आपने लगभग 25 साल से ज्यादा समय कम्युनिस्टों को दिया है, 10 साल से ज्यादा समय ममता दीदी को दिया है और कांग्रेस को आजादी के बाद सन 67 तक सारा समय दिया है, मगर तीनों पार्टियों ने मिलकर बंगाल को आजादी के वक्त जहां थे वहां से नीचे लाने का काम किया है। एक 5 साल नरेंद्र मोदी जी को दे दीजिए, हम सुनार बांग्ला के निर्माण का वादा करते हैं, सुरक्षित बंगाल के निर्माण का वादा करते हैं, तुष्टिकरण से मुक्त बंगाल के निर्माण का वादा करते हैं, घुसपैठियों से मुक्त बंगाल के निर्माण का वादा करते हैं और हम सबको, पूरे हिंदुस्तान को जिस पर गर्व था वो बंगाल की संस्कृति सभ्यता को फिर से एक बार तेजी के साथ गौरवान्वित करने का अभियान का भी हम आपको वादा करते हैं। मेरा आप सब से करबद्ध निवेदन है, बंगाल की जनता को निवेदन है, एक बड़ा स्वप्न लेकर हम आपके सामने आए हैं, आप हमें आशीर्वाद दीजिए, समर्थन दीजिए और हमारे सभी प्रत्याशियों को
जिताने के लिए आप खुलकर मत दीजिए। मैं सुनिश्चित रूप से कहता हूं कि गुंडों का भय मत रखिए, गुंडे कुछ बिगाड़ नहीं पाएंगे इस बार, और वोटिंग निर्भीक होकर करिए। और सोनार बांग्ला की घटना के लिए नरेंद्र मोदी जी को आशीर्वाद दीजिए। धन्यवाद। Well, Amit Shah talking about BJP's promise for Bengal, giving out the details of the Sankalp Patra, which means a resolution that the party is making for a better Bengal, and also pitching for Asol Poriborton and Sonar Bangla, talking about several big announcements made in terms of promises for the state. Three aims to be built: Ayushman Bharat to be implemented, free education for the girl child, the passing of CAA in the very first cabinet meeting, One Nation, One Health Card policy to be introduced, financial help to the victims of political violence, and also a domestic airport in Purulia are among the big announcements made about the manifesto by Amit Shah today.